मी मराठीमध्ये आपलं स्वागत आहे आज आपण आपल्याला पेठ पुणे या ठिकाणी या ठिकाणी जसं आपल्याला माहित आहे पुना पॅलेज आहे आगन कॅम्पस आहे असं जे आहे शैक्षणिक संस्थान या ठिकाणी आहे आणि सध्या जे आहेत बारावीच्या परीक्षा या ठिकाणी चालू आहेत त्याच्यामुळे जे आहे या ठिकाणी नागरिकांची वळजड चालू असते आणि या वळजडमुळे नागरिकांना ट्रॅफिकची समस्या जी आहे सहन करावी लागते तर याच्यामध्ये विद्यार्थी संघटनेचे क्या है सुल्तान साहब अपने क्या बोले आप ट्रैफिक के बारे में जय भीम सभी को मैं भीम आर्मी स्टूडेंट फेडरेशन से एडवोकेट सुल्तान फतेहली शाह यहाँ पर कैंप जैसे कि आप जानते हैं ऑफ दी महाराष्ट्र के तौर पर जाना जाता है स्टूडेंट पूरे दुनिया से यहाँ पढ़ने के लिए आते हैं और जो है ये यहाँ एक स्टूडेंट के लिए जाना माने वाला इलाका है हजारों की साथ में विद्यार्थी रहता है लेकिन ये जो रोड है पूना कॉलेज से लेके चोरा मंतालीन तक का रोड इस रोड पे ये कुछ रेस्टोरेंट है यहाँ पे मदीना रेस्टोरेंट अल्लाह रेस्टोरेंट पूना रेस्टोरेंट ये लोग अपनी बेकायदेर इनके पास पार्किंग तो है नहीं रेस्टोरेंट के लिए जो कि लीगली रिक्वायरमेंट है इनके पास पार्किंग होनी चाहिए लेकिन पार्किंग नहीं है इनके कस्टमर बेकायदेर पार्किंग करते उसकी वजह से ट्रैफिक जमता है और हम विद्यार्थियों को तकलीफ होती है और पुलिस प्रशासन ने इनको नोटिस दिया है वाहतुक विभाग ने लश्कर वाहतुक विभाग ने ये नोटिस देने के बाद भी ये लोग इसकी अमल बजाली नहीं कर रहे मतलब ये लोग प्रशासन की भी नहीं सुन रहे और प्रशासन से हमारी अपील है कि ऐसे लोगों पे जिनकी वजह से विद्यार्थियों को तकलीफ हो रही है आप कार्रवाई कीजिए अन्यथा मजबूरी में हम विद्यार्थियों को सड़कों पर आके संविधानिक तरीके से आंदोलन करना पड़ेगा ये मेरी अपील है मीडिया के मार्फत से मैं ये बात कहना चाहता हूँ की मदीना रेस्टोरेंट पूना रेस्टोरेंट और नल्ला रेस्टोरेंट इनके पास पार्किंग नहीं है और अगर पार्किंग है तो इनकी इलीगल पार्किंग होती है इनके कस्टमर है यहाँ आप देख सकते हैं अब आइए मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं है कचरा भी देखिए आप ये विद्यार्थियों के इसके ऊपर शरीर पर इसकी हानि पहुंचती है ये पूरी तरीके से यहाँ से वहां तक लेके ये बेकायदेशीर पार्किंग है और संडे के दिन यहाँ पे ये डबल रो में पार्किंग होता है यहाँ तक ये पार्किंग होता है और ये पार्किंग होने की वजह हो से यहाँ तक पार्किंग होता है उसकी वजह से यहाँ पे ट्रैफिक इतने बड़े लेवल पे जाम होता हमारे बच्चे जिनको इंस्टीट्यूट जाना है जिनको कॉलेजेस जाना है वो टाइम पर पहुंच नहीं पाते हालांकि इलाका जो है वो विद्यार्थियों के लिए पहचाना जाता है उसके बावजूद भी हमको ये रेस्टोरेंट वालों की बेकायदेशी पार्किंग से तकलीफ है आमरी मैं फिर से कह रहा हूं 50% अपील है कि आप कार्रवाई कीजिए वो कर भी रहे और अगर नहीं होता है तो हमें आर्टिकल 19 का यूज करके आंदोलन करना पड़ेगा माहित आहे की आता सुल्तान भाईदेव जसं सांगितलं की विद्यार्थी फेडरेशन आहे त्याच्या माध्यमातून लष्कर वाहत विभागाला त्यांनी पत्रव्यवहार केला होता तक्रार केली होती आणि त्या संदर्भात जे आहे मदीना हॉटेल आहे आणि अजून दोन हॉटेल आहेत जसं पुणे हॉटेल आहे आणि सुबानल्ला हॉटेल आहे यांना जसं यांचा आपण बघू शकता यांना पोलिसांनी नोटीस दिली होती की आपले वाहतूक मध्ये जे अडथण निर्माण होत आहे आपल्याकडे येणारे ग्राहक जे आहेत ते पार्किंग करतात आणि कॉलेज वरनं शाळेमधनं परत जाणारी जे विद्यार्थी आहेत त्यांना त्रास सहन करावं लागतंय तरी सुद्धा या नोटिसाचा अंमलबजावणी काय होत नाही आणि अशा उल्लंघन करणारे जे रेस्टॉरंट आहेत त्यांच्यावर कारवाई कधी होणार हे पाहण्यासारखी गोष्ट आहे मी अजर काद्री मी मराठी पुणे यशस्वी उद्योजकांची गाथा काय होते त्यांच्या यशाचे रहस्य काय होते त्यांच्या उद्योग जीवनातील अडचणी कसे केले त्यांनी त्यावर मात लवकरच घेऊन येत आहोत हॅपेक्स मीडिया प्रस्तुत मी उद्योजक फक्त मी मराठीवर